तो हेलो गाइस, वेलकम टू अमन रेफ्रिजरेशन। तो गाइस अभी हमारी शॉप पर 3 कैन की दूध की पेटी ऐड हो चुकी है, जो आप देख सकते हैं प्योर एसएस में है और इसकी कंडीशन बहुत ही बेहतरीन है। अगर आपको चाहिए तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको ऊपर दिख रहा होगा। और अदरवाइज़ अगर आपको कोई फ्रिज, डीप फ्रीज़र, वाटर कूलर, दूध की पेटी कुछ भी रिपेयरिंग कराना, वो भी अवेलेबल है। तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिख रहा होगा, अभी कॉल करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।